नमस्कार, सेंट्रल न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। तो आप देख रहे हैं हमारे साथ इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका लाइव अपडेट। जैसा कि अभी अभी खबर आई है कि मैच रद्द कर दिया गया है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही। वहीं लोग जो है मायूसी के साथ वापस अपने अपने घरों की ओर लौट रहे हैं। तो आइए जानते हैं लोगों से कि उनका इस बारे में क्या कहना है। तो सर, आपका नाम? आप कहाँ से आए हैं? ठीक है, तो आप इतने दूर से मैच देखने के लिए आए थे। आप सभी को पता था कि बारिश कहीं ना कहीं मैच में खलल डालने वाली है, फिर भी आप लोग पूरे उत्साह के साथ यहाँ पर पहुँचे अपनी टीम से। तो मतलब आप लोग यहाँ आए तो आप लोगों को जब अभी खबर मिली है कि मैच रद्द हो चुका है और आप लोग वापस जा रहे हैं, तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? आपको कैसा लग रहा है मैच रद्द होने पर, मैच कैंसिल हो चुका है? इस बारे में मतलब हर बार ऐसा ही होता है, कंटिन्यू 5 बार हो चुका है ऐसा ही मैच रद्द। यहाँ मैच नहीं होना चाहिए। ओके, तो आपके व्यूज़ ये हैं कि यहाँ पे मैच होना ही नहीं हर बार का ये होता है। तो आपको दुख है कि अब मैच फिर से एक बार कैंसिल हो चुका है। तो आपने जैसे कि बात की कि स्टेडियम के ताले लग जाने चाहिए, तो क्या आपको नहीं लगता कि बीसीसीआई को जो है या आईसीसी को वेदर देख के गर्मियों के मौसम में जब बारिश कम होती है तब मैच देनी चाहिए? तो क्या अगर अगली बार मैच यहाँ पर होता है तो आप दोबारा आना चाहेंगे? हाँ, देखेंगे। मतलब चाहे 10 बार हो, आएंगे हम। एक बार तो मैच जरूर देखना है मतलब अपनी लाइफ में एक बार। ओके, तो एक बार अपनी टीम को फिर से चीयर अप कर दीजिए, क्योंकि उन लोगों को भी बुरा लगा। इंडिया